Hello students, welcome to MDC Learning. I'm going to teach you the subject Financial Accounting and the topic which you are learning is Underwriting of Shares and Debentures. Students, as I say, read the problem, understand the problem and then start solving the problem. Let's read problem number 9. Kusum Limited had an authorized capital of 12 lakh 25 lakhs. Divided into 1,000, 1 lakh equity share. See, Suman Limited has 25,000, 2 lakh, 25 lakh shares. It was divided into 1 lakh equity share. Now see, this is my authorized capital. What is this? This is my authorized. आपको मैंने 10 से 15 बार बोल चुकी हूँ authorized capital. जितना बार मैंने financial. Authorized capital is the upper limit of share where I can apply to the public, okay? Out of which shares of rupees 25 each. See, ek share ka price 25 rupees. Remember it, not 10 rupees. This time it is 25 rupees. The company issued for subscription 25,000 share. See, I had authorized capital of how much? 1 lakh shares. Out of that, मैं market के अंदर सिर्फ 25,000 shares subscription के लिए लेके आ रही हूँ. फिलहाल मुझे इतनी की ही जरूरत है, तो मैं इतने ही shares मांगूंगी. At premium of rupees 10. Now see, premium of rupees 10, यानी कि 35 का share हम लोग market में कितने में बेचेंगे? 35 rupees में. हम लोग share 25 rupees का share है. 10 रुपये अपना premium है, तो total हो गया कितना? 35 rupees. The entire shares was underwritten as follows. A, B, C. A ka 15,000, B ka 7,500, C ka 2,500. So, hum log likh lete hain, chalo. A ka ho gaya 15,000, B ka ho gaya 7,500, C ka ho gaya 2,500. Chalo, total karke dekho, fully subscribed hai ya kam mein subscription hai. 15,000 plus 7,500 plus 2,500. Okay. So that is coming to 25. Yani ki the shares are fully subscribed. So shares ka subscription hai 25,000 shares. Okay. Now let's read ahead. Firm undertaking A ka is 2,500, B ka is 1,000, C ka is 500. Out of total issue 22,500 including firm undertaking, including firm undertaking was subscribed. यानी कि इसके अंदर देखो इस बार सब include है. Including मतलब firm underwriting भी आ गया, mark application भी आ गया, unmark application भी आ गया. Following as a market, mark application A 8,000, B 5,000, C 2,500. Calculate the liability of each underwriter. Now see, they are asking you to calculate the liability. Now see, यहाँ पे मुझे बोला नहीं है कि फर्म अंडररिटिंग का मुझे क्या करना है. इट शुड बी गिवन एज एन इंडिविजुअल और इट शुड नॉट बी गिवन है. आगे वाले प्रॉब्लम्स में अगर आपने देखा होगा, देखो यहाँ पे दिया था अंडररिटिंग इज टू बी गिवन टू इंडिविजुअल अंडररिटर्स. इंडिविजुअल अंडररिटर्स यानी कि हम लोग ने अलग से फॉर्म अंडररिटिंग लिखा था और हर एक अंडररिटर्स को उनका शेयर दिया था. पहले माइनस किया था, बाद में ऐड किया था. एक प्रॉब्लम हमने किया था, देखो उसमें क्या था. यहाँ पे भी क्रेडिट फॉर फॉर्म एप्लीकेशन, यहाँ पे भी अंडरराइटिंग का बोला था. एक प्रॉब्लम था बच्चों जिसके अंदर क्या बोला था, इस अंडर देखो फॉर्म अंडरराइटिंग इज नॉट गिवन टू इंडिविजुअल अंडरराइटर्स. यू नो फॉर्म अंडरराइटिंग इज नॉट गिवन टू इंडिविजुअल अंडरराइटर्स. सो यहाँ पे हमने क्या किया था, इट वॉज ट्रीटेड एज, इसे हम लोगों ने ये वाला प्रॉब्लम अगर आप बराबर से देखोगे, दिस वॉज प्रॉब्लम नंबर 6. Yes, when the firm under is not given to the individual underwriters, so हम लोग ने unmarked application था, उसी तरीके से firm underwriting को भी हम लोग ratios में divide करते थे. Are you getting it? अब यहाँ पे हमें इस problem में हमें कुछ भी नहीं बोला गया है. That means I am left to myself, मुझे क्या करना है. तो इस problem में हम लोग दो तरीके से, मैं इस बार दोनों तरीके से बता दूंगी कैसे करना है. Okay, सबसे पहले हम लोग mark application ले लेते हैं. चलो mark application is always given. Now see, ये simple है, मैं इसको ले लेती हूँ.
फाइव थ्री जा 15 तो आ जाएगा 30, क्योंकि देखो दो दो जीरो जी जा रहे। फाइव वन जा 5, फाइव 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 जा 25, 15 और आ जाएगा 5 5 जा 25, तो आपका रेशियो हो जाएगा 30:15:5। आर यू गेटिंग इट? 13:15:5। ओके चलो ये आप लोग को आता है, प्लीज अभी हर बार मैं नहीं बताऊंगी। 8000 5000 2000 ये डायरेक्टली दिया है, तो यहाँ पे आएगा 8000 5000 एंड 2000। टोटल कितना आ रहा है? 8 प्लस 2 इज 10, 10 प्लस 5 इज 15000। सो बैलेंस आ जाएगा, यहाँ पे बचेगा 7000, यहाँ पे बचेगा 2500, यहाँ पे बचेगा 500। ओके यस। नाउ फर्म अंडर राइटिंग इज 2500, 1500 एंड 500, तो टोटल फर्म अंडर राइटिंग कितना हो रहा है? 2500 प्लस 1000 प्लस 500, सो टोटल ये कितना हो रहा है हमारा? 4000। एम आई करेक्ट? नाउ नाउ लिसन टू मी, मार्क एप्लीकेशन इज 15000, फर्म अंडर राइटिंग इज 4000, टोटल इज कमिंग टू 19000। एम आई करेक्ट? नाउ 22500 वॉज टोटल एप्लीकेशन रिसीव। कितना एप्लीकेशन रिसीव हुआ था? 22500, उसमें से मैंने माइनस किया 15000 मार्क एप्लीकेशन माइनस फर्म अंडर राइटिंग 4000, सो अनमार्क एप्लीकेशन कितना आ गया? 3500। यस, सो अनमार्क एप्लीकेशन विल कम टू 3500। यस, यहाँ पे बचेगा कितना? 10000। सो अनमार्क एप्लीकेशन ऑलवेज यू नो इट इज डिवाइडेड बिटवीन दिस पीपल। ओके, इन द रेशियो ऑफ 30:15:5। ओके चलो करो, एटलीस्ट मुझे एक बार चेक कर लो, 15:5 75 ना, 15:5। नाउ सी आपका टोटल कितना हो रहा है? 30 प्लस 15 प्लस 5, दैट इज कमिंग टू 50। सो आप क्या करोगे? 3500 डिवाइड बाय 5, सो दैट इज कमिंग 7, सो 7 इंटू 30, इट इज कमिंग टू 7। क्या किया मैंने? 3500 डिवाइड बाय 50, that is coming to 70, 70 into 30, that comes to 2100, so this person will get 2100, I think ये हम लोगों ने हर बार किया है, correct? Now again, 3500 divide by 50, multiply by 15, that is coming to 1050, एन ईयर वॉट इज दिस कमिंग? 70 मल्टीप्लाई बाय 5, दैट इज कमिंग टू 350। सो टोटल विल कम एज 2100 प्लस 1050 प्लस 350, दैट कम्स टू 3500। देन अगेन ईयर वी हैव बैलेंस। यस बैलेंस, नाउ 7000 माइनस 2100, 7000 माइनस 2100, इट विल गिव मी 4900। हियर इट इज 2500 माइनस 1050, दैट विल कम टू 1450,
and here it will come as 150. So this total will come as plus 4900 plus 150. That is coming to 6500. Perfectly correct. Correct, bacho. Then you are going to less. Less firm undertaking. Yes, firm undertaking. So what is a firm undertaking? See, firm undertaking was already given 2500, 1500. So one firm undertaking is also always given. Yes, the firm undertaking for this person is 2500, for this person is 1000, and for this person is 100. Sorry, it is 5500. Yes, again, all these are minus, as you know it. Total firm undertaking is 4000. Again, balance. Chalo, 4900 minus 2500. I get 2400. यहाँ मुझे मिल रहा है 450, यहाँ पे मुझे मिल रहा है 350 क्रेडिट बैलेंस. एम आई करेक्ट? सो दिस कम्स टू 2500. नाउ सी, टोटल एप्लीकेशन आपके पास 22500 आया था, उसमें फॉर्म एप्लीकेशन आपका 4000 था. सो टोटल आपको हो रहा है 26000, और उसमें हमें मार्केट में से 25, सॉरी स्टूडेंट, माई मिस्टेक. 22500 वॉज इंक्लूडिंग फॉर्म अंडर रिटन. एम आई करेक्ट? सो वेन आई एम इंक्लूडिंग फॉर्म अंडर रिटन, यानी कि टोटल मेरे 25000 का था, उसमें से मुझे इंक्लूडिंग फॉर्म अंडर रिटन 22, मतलब मेरा शेयर्स कितना मार्केट से मिला नहीं, 2500. देखो एग्जैक्टली यू हैव गॉट योर 2500. करेक्ट? नाउ वॉट आर यू गोइंग टू डू? लेस, क्या करना है आपको? क्रेडिट, क्रेडिट ऑफ सी एडजस्टेड. एम आई करेक्ट? सो व्हाट इज द क्रेडिट ऑफ सी? 350. इसको किस में एडजस्ट करना है? दो पार्टनर्स में. कौन से रेशियो में? 30:15. 30 + 16 इज 45. तो 350 ÷ 45, something in points it is coming, multiply by 30. So this person will have 2333. So this person will have 233 minus. अब बाकी का हम लोग वापस से कैलकुलेशन नहीं करेंगे. What we will do? What will we do? 350 minus 333. So कितना आया students? 17. सो ये पर्सन आपका ले जाएगा 17 शेयर्स. अगर आपको देखना है तो वो भी वैसे ही आएगा. 350 ÷ 45 × 15, दैट इज कमिंग टू 1667. तो व्हाट मिस्टेक आई हैव डन इट? 350 माइनस 233,
दैट इज कमिंग टू 117, 117. ओके, दिस विल कम टू 350, एंड एज यूजुअली आई से दैट योर नथिंग विल बी डन बिकॉज इट्स एन ओनली इंटरनल एडजस्टमेंट. देन अगेन यू विल हैव अ बैलेंस, करेक्ट? व्हाट विल बी द बैलेंस? 2000, सॉरी कैलकुलेटर, 2400 माइनस 233, सो दैट इज कमिंग टू 2167. टू 2167, दिस इज कमिंग टू हाउ मच? 450 माइनस 117, दैट इज कमिंग टू 333. सो योर टोटल विल कम टू प्लस 2167. सी एग्जैक्टली इट इज कमिंग टू 2500. द शेयर्स विच हैज नॉट बी प्रेस्क्राइब या सब्सक्राइब बाय द पब्लिक, एम आई करेक्ट? नाउ दिस इज योर, देन यू गोइंग टू एड add, what are you going to add? You're going to add firm underwriting. You're going to add firm underwriting. The firm underwriting was 2500, here it was 1000, here it was 500, the total was coming to 4000. So net liability of, so the net liability will be how much? Say this much amount the underwriter will have to pay. This person will pay as 4567. This person 1333, and this person will pay as 500. And total underwriters will take shares of 6400. So 4167 plus 1333 plus 500. So that coming to 6000. Why? It's coming wrong. I've done some mistake. 2,4,000 plus 2,167. Okay, this is coming to 2,567. So 2,567 plus 1,333 plus 500. से अगेन 100 रुपीज का फर्क कहाँ आ रहा है? आई थिंक यही होगा. 2167 क्या हो गया? कहाँ पे सकीना मिस हैज डन द टोटलिंग मिस्टेक. 2167 प्लस 333, दिस वाज कमिंग टू 2500, करेक्ट? सो 2167 प्लस 2400, दैट इज कमिंग टू 45 प्लस 1333 प्लस 500. वॉर देर इज अ मिस्टेक इज देयर समवेयर. सो 450 माइनस 117 333. टू वन सिक्स सेवन प्लस, ओके दिस इज 2500. सॉरी बच्चों, देखो अंडर राइटिंग वॉज 2500, सो ये हो जाएगा 600. देखो ऐसे स्मॉल मिस्टेक के कारण आप यू कैन लूज मेनी मार्क्स इन द एग्जामिनेशन, करेक्ट? तो थोड़ा सा लास्ट में एक क्रॉस चेक हमेशा करना चाहिए. तो 4667 प्लस 1333 प्लस 500 आ गया 6500. यस, सो दिस इज कमिंग एग्जैक्टली 6500. नाउ आई वॉन्ट टू गिव यू वन होमवर्क. द होमवर्क इज दैट अज्यूमिंग दैट अंडर राइटन कमीशन इज 5% ऑन इश्यू प्राइस, पास द जर्नल एंट्री. सो डू द ड्यू स्टेटमेंट एंड प्लस रिमूव द अंडर राइटिंग कमीशन एंड देन पास द जर्नल एंट्रीज रिलेटेड टू अंडर राइटर्स, जो हम लोग ने लास्ट प्रॉब्लम में किया था. सो दैट इज योर होमवर्क. ओके बच्चों, ओके बच्चों, चलो थैंक यू, टेक केयर, प्लीज डू द होमवर्क, सॉल्व द प्रॉब्लम इन द नोटबुक.
ओके बाय।